बेसिकली इस वीडियो को यूट्यूब पे अपलोड करने का मकसद सिर्फ ये था कि मैं अपने चैनल को थोड़ा सा लाइव करूं दोबारा से। बहुत अरसा हो गया था, बहुत प्रोजेक्ट्स में बिजी था। जब से जॉब लेफ्ट की और फ्रीलांसिंग की तरफ आया उसके बाद टाइम नहीं मिल पा रहा था चीज़ों का। इतने प्रोजेक्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह, और कोशिश कर रहा हूँ टाइम निकालूँ ताकि कुछ और एक्टिविटी भी होनी चाहिए। डेफिनेटली इंसान हर चीज़ में लर्न करता है कुछ ना कुछ। मैं बेसिकली आगे इंटेंडेड हूँ कि एक बाकायदा एक प्लेलिस्ट अपलोड करूँ कि किस तरह से मैं अपने एक अकाउंटेंट था मैं आज से 6 महीने पहले, और एक अकाउंटेंट से मैं कैसे सक्सेसफुली मैंने ट्रांजिशन लिया बीइंग अ डेटा एनालिस्ट। और हमारा एक माइंडसेट है बेसिकली कि फ्रीलांसिंग को पाकिस्तान में एक मतलब एक सिक्योर्ड करियर समझा नहीं जाता। वो ये समझते हैं कि एक बंदा अगर एक कंपनी में जॉब कर रहा है तो उसका करियर सिक्योर है। खैर ये एक लॉन्ग डिबेट है, मैं इस पर ज़रूर बात करना चाहूँगा। मैं बेसिकली बताने का मकसद है कि एक प्लेलिस्ट में ये ऐसे स्टार्ट करने वाला हूँ कि जिसमें मैं ये बता रहा हूँ कि एक अकाउंटेंट जो कि सिर्फ एक अकाउंटेंट ही रहता है सारी ज़िंदगी, बेसिकली वो कैसे सक्सेसफुली ट्रांजिट कर सकता है टुवर्ड्स डेटा एनालिसिस, और अपने वक्त अपने वर्किंग अपनी मर्जी की वर्किंग आवर्स पे कैसे काम कर सकता है। मैं दिन में 6 घंटे काम करता हूँ, उसके अलावा अपनी फैमिली को टाइम देता हूँ, घर को टाइम देता हूँ। बहुत अच्छी तरह से रूटीन मैनेज हुई है, और कुछ चैलेंजेस हैं अभी भी, और पहले बहुत ज़्यादा आए थे। एड्रेस कर रहा हूँ तमाम चीज़ों को, लेकिन मैं इंकरेज करना चाहूँगा जो मेरी तरह के अकाउंटेंट्स हैं, क्योंकि मैं पीछे इंडस्ट्री का 8 से 10 साल का एक्सपीरियंस लेके आ रहा हूँ, और मुझे काफ़ी शौक इस चीज़ से बात करने का, और मैं बहुत खिलाफ हूँ नौकरी के। तो मैं बिल्कुल इस पे भी प्लेलिस्ट बनाऊंगा। प्लीज़ आप मुझे इस वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा अगर आप चाहते हैं कि ये प्लेलिस्ट आप देखें, ये प्लेलिस्ट आनी चाहिए चैनल पे। तो मैं शॉर्ट वीडियोस की एक प्लेलिस्ट बाकायदा हर वीक एक ना एक दो वीडियोस हर वीक में टाइम निकाल के संडेज को या सैटरडेज को अपलोड कर दिया करूँगा, ताकि जो वर्किंग है उन्हें भी टाइम मिले प्रॉपर्ली उसे देखने का। तो बेसिकली उस प्लेलिस्ट का मकसद ये होगा कि एक तो मैं अपनी लिविंग एग्जांपल दूंगा कि किस तरह से मैं अकाउंटेंट की जॉब स्विच क्विट करके फ्रीलांसिंग पे स्विच किया, और बीइंग अ डेटा एनालिस्ट अब मैं कैसे पिछले 6 महीनों से अपने खुद के खर्चे पूरे कर रहा हूँ। फैमिली है, मैरिड हूँ, बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह 3, उनके खर्चे हैं, उनकी स्कूलिंग है उनकी, और इस तरह के गैजेट्स हैं, सेविंग्स हैं, तमाम चीज़ें कैसे कर रहा हूँ बिल्कुल मैं आपसे शेयर करूँगा। तमाम चीज़ें आपसे अपना अपवर्क का, guru.com का और फाइवर का प्रोफाइल भी शेयर करूँगा कि पिछले 6 महीनों में मैंने अपना क्लाइंटियल कैसे बनाया है, कैसे मैंने अपने 50 to 60 क्लाइंट्स के साथ में अब तक काम कर चुका हूँ। और ये कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, अगर मुझ जैसा शख्स कर सकता है तो कोई भी एवरेज बंदा कर सकता है। ये कोई बहुत बड़े कोई कोई कमाल नहीं है ये। बस बात सिर्फ अप्रोच की, माइंडसेट की, कंसिस्टेंसी की, सब्र की, तहम्मुल की, अल्लाह पे भरोसे की है, बाकी और कुछ नहीं। और बहुत कुछ बोलने का दिल कर रहा है, लेकिन वो उस प्लेलिस्ट में इंशाल्लाह बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। गाइज ये अनबॉक्सिंग है जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त, एक चैम्प की जो मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है। करंटली इस वक्त मैं ये लिनोवो का ये कीबोर्ड यूज़ कर रहा था, और ये मैंने टेक्नोसिटी से परचेज़ किया था, और काफ़ी अच्छा है, और इसने काफ़ी साथ दिया है मेरा। वायरलेस कीबोर्ड है ये, बट ऑब्वियसली इंसान बेहतर से बेहतरीन की तलाश में होता है। सो कल किसी काम से मेरा सदर जाना हुआ, तो वहाँ से फिर नास प्लाजा गए और वहाँ से एक और कीबोर्ड परचेज़ किया है। आपको दिखाते हैं क्या कीबोर्ड है। अब इसके रिटायर होने का वक्त आ चुका है, और अभी रिटायर हो रहा है। एफोटेक ब्लडी B840 ऑप्टिक ब्लू स्विच। ओके, सो बेसिकली पाकिस्तान में और बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड गेमिंग के लिए मैकेनिकल कीबोर्ड्स यूज़ होते हैं, लेकिन अगर हम प्रोग्रामिंग और कोडिंग साइड देखें तो वहाँ भी इनकी बहुत वर्थ है, और टाइपिंग स्पीड वगैरह बहुत अच्छी रहती है, और बड़े कंफर्टेबल, क्योंकि बीइंग अ प्रोग्रामर ये कीबोर्ड एक टूल है सबसे बेहतरीन। मेरी समझने की मेरा वेपन है, वेपन। अगर वेपन सही ना हो तो फिर फाइट सही नहीं कर पाएंगे हम। एनी हाउ, जल्दी से पॉइंट पे आऊँगा। इसके अनबॉक्सिंग की तरफ आते हैं। ब्लडी B840 मैंने आपको दिखा दिया है। ओके गाइस, ये है हमारा ब्लडी B840। एसेसरीज हैं कुछ, हम इन्हें बाद में देखते हैं।
और क्या क्या चीज़ें हैं इसके साथ। ऑल राइट, ये इसका मैनुअल है, इसको भी क्विकली देख लेंगे, उसके अलावा बस और कुछ भी नहीं है। ऑसम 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 लुक, आई एम प्रीटी मच इम्प्रेस्ड विद दैट। चलें पहले इसकी ओवरऑल लुक एंड फील बात कर लेते हैं। ऑसम, ये ABS बेसिकली बटन कैप्स हैं और PPP वैसे ज़्यादा बेहतर होते हैं इनसे जो अब आ रहे हैं, लेकिन ये ABS भी बुरे नहीं है, बहुत बेहतरीन सी चीज़ है। और ये एफोटेक का मैंने आपको बताया ब्लडी B सीरीज़ है, विद नम पैड है। मैं चाह रहा था नम पैड ना हो। अच्छा ये RGB नहीं है, ये वन लाइट है, सही है, सिंगल लाइट है ये। ओके, ये इसका वायर है और वायर को भी देख लेते हैं हम। बेहतरीन ज़बरदस्त लाइट स्ट्राइक गेमिंग कीबोर्ड इट इज़ मैंशनड। और यहाँ मेरे ख्याल से हमारा रिस्ट पैड लगता है, जो ये इसके जगह दी हुई है, यहाँ रिस्ट पैड अटैच होता है इसके साथ, डेफिनेटली होता होगा, बट मैंने परचेज़ नहीं किया, आगे देखूँगा, कुछ पैसे होंगे तो फिर कर लेंगे मज़ीद। एनी हाउ ओके, ये इसके स्टैंड्स थे जो कि मैंने ऊपर किए हैं यहाँ से। ऑल राइट। अच्छा ये इसकी केबल है हमारे पास और बेहतरीन लुक रहा है, काफ़ी फ्लेक्सिबल और बहुत ज़बरदस्त केबल है, तो काफ़ी बेहतरीन चीज़ है। ये वो क्वालिटी है जो हमें आपको मार्केट में मैकेनिकल कीबोर्ड 2500 का भी मिलेगा, 2000 का भी मिलेगा और 3000 का भी मिलेगा, लेकिन उसको देख के आपको मज़ा नहीं आएगा। मतलब ब्रांड होता है। एफोटेक है, लॉजिटेक में भी हैं, वो मार्केट में अवेलेबल नहीं थे, आपको पता है लॉकडाउन वगैरह की वजह से मार्केट में काफ़ी चीज़ें शॉर्ट हैं। और जल्दी से मैं इसे अटैच भी करके अभी आपको दिखा देता हूँ कि इसका लुक एंड फील कैसा आ रहा है, लाइटिंग किस तरह की है इसकी, क्या चीज़ें हैं। तो थोड़ी सी बस, मुझे भी बहुत ज़्यादा साइंस इसके बारे में नहीं पता है, बट जस्ट ये पता था कि कैप्स कैसे हैं, स्विच कौन सा है जो मेरे काम की चीज़ है। ओके हो गया है। अच्छा ये एसेसरीज पे आ जाते हैं, तो इसके साथ ये कैप्स दी हैं इन्होंने डिफरेंट, 8 कैप्स होंगे बेसिकली ये। ऑल राइट, और मुझे ये ऑरेंज कलर बिल्कुल पसंद नहीं आया, बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। ओफ, ब्लडी है, ब्लडी तो रेड होना चाहिए, ये ऑरेंज टाइप है। वाई, एक क्विक आपको मैं अपने डेस्क का टूर देता हूँ, उसके बाद फिर हम इसकी एफिशिएंसी को थोड़ा सा देखते हैं। ऑल राइट गाइज, सो ये मेरा ऑफिस है और ये वाइट बोर्ड है, कुछ लिखाने के लिए, बहुत ज़्यादा फैंसी चीज़ें नहीं हैं यहाँ, लेकिन बस सिंपल सा ही मेरा एक वर्क डेस्क का टूर था आप लोगों के लिए। और अब हम थोड़ा सा कीबोर्ड की की प्रेसेस वगैरह को देख लेते हैं और उसके बाद बस एंड करेंगे इस ट्यूटोरियल को। अब थोड़ा सा हम इसे अगर देखना चाहें तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, और टाइपिंग स्पीड भी मेरी इतनी ज़्यादा नहीं है, बट टाइप करने में काफ़ी मैं कंफर्टेबल हूँ करंटली। सही है, अच्छा एक्सपीरियंस रह रहा है, बस यही आपको ज़रूरत से दिखाना था। तो गाइज ये था एक क्विक वॉक थ्रू मेरे वर्किंग डेस्क का, और एक अनबॉक्सिंग थी इस कीबोर्ड की। अब तक के लिए इतना ही। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलाम वालेकुम।